जुहार सबकी जय बड़ाम आ सबे बुढ़ा दयारु भलरे थिबो बोली मुई भाबुची रे। तो आमर अगस्ट 9 तारीख होउची विश्व आदिवासी दिवस कहीकि एटा खाली जे तारीख सेया नहीं, ये तारीख पछरे केते जे आमर इतिहास लुचिक रही जाइए। आमर आदिवासी समाज रो वीर पुरुष माने केते जे संघर्ष करिसेंदी से सब इतिहास पलटि जाइए। सबे गोटे गोटे जानथियो निहाती। तो यही तारीख रो ही किशनगिरी आदिवासी दिवस पालन करा जाए ना स्वतंत्र भाबरे कहीकि 1982 मसीह अगस्ट 9 तारीख रे एई आदिवासी मानकु नहीं करी प्रथम थर बैठक कराइतिला। जे बैठक रे कि आदिवासी मानकर अधिकार, संस्कृति, परंपरा, भाषा, शिक्षा, स्वास्थ्य विषय रे आलोचना हेतिला। तो यही तारीखटा को मने रखिकी नागी ताकू गोटे स्वतंत्र मान्यता मिलता। से नागी 1995 मसीह अगस्ट 9 तारीख रे प्रथम थर आमर विश्व आदिवासी दिवस हिसाब रे पालन कराइथिला। तार परे प्रत्येक वर्ष बहुत धूमधाम रे आमर आदिवासी दिवस पालन करा होची। तो ये आदिवासी दिवस रे किस करा होई कहिने प्रत्येक आदिवासी मानकर निजर स्वतंत्र परंपरा, संस्कृति आउ निजस्व भाषा रही। से सब को से दिन निजर पारंपरिक वस्त्र, पारंपरिक वाद्य बजे करी नाच गीत करते बहुत धूमधाम रे। तार परे आ गोटे कथा किसना, जदि तुम आदिवासी समाज रु आसुज ताहले तुम जिते बड़ मनीष हे थाओ ना कहीं माने जिते तुम रोजगार करो, जिते तुम बड़नुक हो जाओ, जदि तुम प्रकृत रे जने आदिवासी ताहले निजर परंपरा, संस्कृति आ भाषा को केबे भी भूलिव नहीं। किसना कि ना सेईटा तो होची आमर असली परिचय। मते तो निजर परंपरा, भाषा, संस्कृति बहुत बढ़िया लगे। आउ क्या निजर निजर भाषा, परंपरा, संस्कृति भल लगे कहबारे गोटे गोटे